कुल मर्यादा का हो गया उल्लंघन, कुल मर्यादा का हो गया उल्लंघन। जब द्रौपदी के केसों को खींच कर लाया दुशासन, जब द्रौपदी के केसों को खींच कर लाया दुशासन। अपमान एक रानी का ऐसा, अपमान एक रानी का ऐसा, चुपचाप देख सके सब महाजन, सभी गुरु पितामह और सभा में बैठी सभी बुद्धिमान व्यक्ति क्यों रह गए मौन। द्रौपदी चिल्लाती रही उस भारी सभा में, द्रौपदी चिल्लाती रही उस भारी सभा में, अपने अपमान को सहती रोती बिलखती देख, अपने अपमान को सहती रोती बिलखती। सबको देख किसी ने भी नहीं रोकी ये दुष्टता, और दुशासन ने करी मर्यादा पार, और दुशासन ने करी मर्यादा पार। द्रौपदी को निर्वस्त्र करने को तैयार, द्रौपदी को निर्वस्त्र करने को तैयार। द्रौपदी की आस टूटी सभी से, द्रौपदी की आस टूटी सभी से, तब जाके अब कृष्ण को लगाई पुकार, तब जाके अपने प्रिय मित्र भाई कृष्ण को लगाई पुकार। हेलो दोस्तों, मैं रीना नेगी स्वागत करती हूँ आपका अपने YouTube चैनल में फिर एक नई कविता के साथ। कविता शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे हर नई वीडियो नोटिफिकेशन मिलते रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इस वीडियो को शेयर कर दें। तो दोस्तों, आज प्रस्तुत है आपके सामने द्रौपदी का अपमान। राजा द्रुपद की पुत्री द्रौपदी के स्वयंवर में कड़ी चुनौती वाली प्रतियोगिता रखवाई थी। वीर योद्धाओं से भरी सभा थी, वीर योद्धाओं से बड़ी सभा थी। चलती मछली की आंख को जमीन पर रखे तेल की कढ़ाई को देख उसे साधना था। चलती मछली की आंख को जमीन पर रखे तेल की कढ़ाई में देख उसे साधना था। फिर अर्जुन ने इस प्रतियोगिता को जीता, फिर अर्जुन ने इस प्रतियोगिता को जीता। द्रौपदी एक वीर पुरुष की पत्नी होती पर बट गई पांचों भाई में। द्रौपदी एक वीर पुरुष की पत्नी होती और बट गई पांचों भाई में। पहला अपमान का घूंट तो विवाह के बाद ही पी गई, पहला अपमान का घूंट तो विवाह के बाद ही पी गई। वो राजमहल की रानी होती पर भाग्य को कुछ हुआ मंजूर, वो राजमहल की रानी होती पर भाग्य को कुछ और हुआ मंजूर। छल कपट और कूटनीति करने वाले हो गए अपने रिश्तेदार। कहाँ भाग्य बदल गया उस राजकुमारी का, कहाँ भाग्य बदल गया उस राजकुमारी का, जिसके पैरों नीचे बिछे होते थे फूल, जिसके पैरों नीचे बिछे होते थे फूल। कैसी विडंबना इस स्त्री के जीवन में आई, कैसी विडंबना इस स्त्री के जीवन में आई। सतयुग के बाद द्वापर में बारी आई, सतयुग के बाद द्वापर में बारी आई। कुछ दुष्ट भाइयों से ये कैसी शर्त लगा बैठे, कुछ दुष्ट भाइयों से ये कैसी शर्त लगा बैठे। पांडव अपना सब कुछ दाव लगा बैठे, अपना सब कुछ दाव लगा बैठे। कौरवों की इस नीति को नहीं समझ पाए ये, कौरवों की इस नीति को नहीं समझ पाए ये, कि जीत तय न थी इनकी इस पल, कि जीत तय न थी इनकी इस पल। इन दुष्टों ने पहले से ही प्रपंच ऐसा रचाया था, इन दुष्टों ने पहले से ही प्रपंच ऐसा रचाया था। सब कुछ हार जाने की इनकी योजना को सफल बनाना था, सब कुछ हार जाने की इनकी योजना को सफल बनाना था। पर भूलवश क्या कर बैठे ये पांडव, पर भूलवश क्या कर बैठे ये पांडव। द्रौपदी को ही दाव लगा बैठे, द्रौपदी को ही दाव लगा बैठे। एक ऐसी भरी सभा जहाँ बैठे थे हजारों दानव और हजारों योद्धा। कुल मर्यादा का हो गया उल्लंघन, कुल मर्यादा का हो गया उल्लंघन। जब द्रौपदी के केसों को खींचकर लाया दुशासन, जब द्रौपदी के केसों को खींचकर लाया दुशासन। अपमान एक रानी का ऐसा, अपमान एक रानी का ऐसा, चुपचाप देख सके सब महाजन, सभी गुरु पितामह और सभा में बैठे सभी बुद्धिमान व्यक्ति क्यों रह गए मौन। द्रौपदी चिल्लाती रही उस भारी सभा में, द्रौपदी चिल्लाती रही उस भारी सभा में, अपने अपमान को सहती रोती बिलखती देख, अपने अपमान को सहती रोती बिलखती। सबको देख किसी ने भी नहीं रोकी ये दुष्टता, और दुशासन ने करी मर्यादा पार, और दुशासन ने करी मर्यादा पार। द्रौपदी को निर्वस्त्र करने को तैयार, द्रौपदी को निर्वस्त्र करने को तैयार। द्रौपदी की आस टूटी सभी से, द्रौपदी की आस टूटी सभी से, तब जाके अब कृष्ण को लगाई पुकार, तब जाके अपने प्रिय मित्र भाई कृष्ण को लगाई पुकार। हृदय की ऐसी पीड़ा को सबने कैसे किया स्वीकार, हृदय की ऐसी पीड़ा को सबने कैसे किया स्वीकार। दुष्ट पापी हो गए सब, होगा इनका सबका संहार, दुष्ट पापी हो गए सब, होगा इनका संहार। द्रौपदी की लाज बचाने आए कृष्ण ने दिखाया चमत्कार, द्रौपदी की लाज बचाने आए कृष्ण ने दिखाया चमत्कार। साड़ी खींचता रह गया दुशासन पर इस स्त्री की नहीं हुई हार, साड़ी खींचता रह गया दुशासन पर इस स्त्री की नहीं हुई हार। अब द्रौपदी के हृदय में भीषण अपमान की आग, अब द्रौपदी के हृदय में भीषण अपमान की आग। तब तक शांत न होगी ये
जब इन दुष्टों का होगा संहार। तब तक शांत न होगी ये जब इन दुष्टों का होगा संहार। इनके लहू से केश धोने की प्रतिज्ञा कर बैठे भीम द्रौपदी के इस अपमान का बदला लेंगे पांडव। द्रौपदी के इस अपमान का बदला लेंगे पांडव। इतिहास में ऐसा अपमान न हुआ होगा कभी, जब सारे वीर योद्धा और बुद्धिजीवी लोग सभा में ऐसी दुष्टता को चुपचाप देख रहे होंगे। जब सभी बुद्धिजीवी लोग सभा में ऐसी दुष्टता को चुपचाप देख रहे होंगे। उस देवी का हुआ घोर अपमान, उस देवी का हुआ घोर अपमान। सब कुछ बिक गया और बिक गया स्वाभिमान, सब कुछ बिक गया और बिक गया स्वाभिमान। तो दोस्तों, आज की कविता यहीं पर समाप्त होती है। पसंद आए तो लाइक का बटन दबा के और कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट करके वीडियो को शेयर कर दें। फिर से नई कविता के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।